क्या तुमने सोचा कि हम छिकते क्यों हैं और छिकते समय हमारी आंखें अपने आप बंद क्यों हो जाती है? देखो, जब भी कोई धूल का कण आपके नाक में घुसता है तो आपके दिमाग को एक सिग्नल मिलता है। दिमाग तुरंत एक्शन लेता है और एक ही झटके में उसे बाहर फेंक देता है। आपकी एक छींके की रफ्तार लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा रहती है। आप चाहकर भी आंखें खुली रखकर छींक नहीं सकते। ये हमारे दिमाग का एक ऑटोमेटिक रिफ्लेक्स है जो आंखों के नसों को प्रोटेक्शन देने के लिए तुरंत बंद कर देता है। दुनिया के लगभग 30% लोगों को तेज धूप या ब्राइट लाइट देखने पर छींक आती है।